गाइस आपको पता है दुनिया के सबसे चूतिया इंसान कौन है? साले ये दोनों। हम चड्डी पहनकर बाहर घूमते नहीं है तो फिर हम अलग अलग कलर्स की चड्डियाँ क्यों खरीदते हैं? अभी कभी कहते हैं कपड़े क्यों पहनते हैं, कभी कहते हैं चड्डी क्यों पहनते हैं। हम कपड़े क्यों पहनते हैं जब सबको पता है कि अंदर क्या है? तो अबे साले तुम दोनों को नहीं पहना तो भाई मत पहनो ना, तुम नंगे घूमो, लेकिन हमें तो पहनने दो। अबे दुकानों की सेल कम होगी इन दोनों के चक्कर में। अबे दुकानदार भी परेशान है तुझसे। अरे भैया तुझे नहीं पहना मत पहन, लेकिन चड्डी बने हम तो बिकने थे मार्केट में। अबे कभी तुम दोनों मिल मत जाइए दुकान वालों को। अबे चड्डी पहना के चप्पलें फेंक देंगे तेरे मुंह पे। बाहर निकल, मैं तुझे बताऊंगा।